हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सोलर माइनर। आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक चिया माइनिंग रिग कम 4K एडिटिंग पीसी। इस वीडियो में जो मैं ये पीसी बना रहा हूँ, ये पीसी बनाने का मुझे मन तो बहुत टाइम से था, पर कभी बनाया नहीं, ज़रूरत नहीं थी, या फिर ऐसा कह लो कि मौका नहीं मिला। लेकिन भगवान राम ने हमारी सुन ली। एक मिनट में नाम पढ़ लूँ। भगवान राम नहीं, भगवान बिराम कोहेन। बराम कोहेन कौन है? चिया के एक डेवलपर है। उनकी वजह से ही है कि मैं आज ये पीसी बना रहा हूँ। चिया माइनिंग थोड़ी बहुत प्रॉफिटेबल है, तभी ही ये इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके मैं एक ये रिग बनाने की कर रहा हूँ। नहीं तो ये रिग मैं बनाता ज़रूर, कभी ना कभी बना था, सिर्फ 4K एडिटिंग के लिए ही, चिया माइनिंग के लिए नहीं। लेकिन ये तो चिया माइनिंग एक वो कह लो कि एक बस बहाना है कि सारे हाई एंड कंपोनेंट्स यूज़ कर रहा हूँ, प्लस अपनी थोड़ी थोड़ी चीज़ें भी ऐड कर रहा हूँ RGB के लिए। तो इस वीडियो में मैं जो बात कर रहा हूँ, वो मैं बात कर रहा हूँ कि कौन से पार्ट यूज़ कर रहे हैं हम लोग इस चिया माइनिंग के रिग बिल्ड में। ये वीडियो 2 या 3 पार्ट्स में होने वाला है। पहले पार्ट में मैं सिर्फ जो पार्ट्स यूज़ कर रहा हूँ वो बता रहा हूँ। नेक्स्ट पार्ट में इस सारे का असेंबली रहेगा, और शायद थर्ड पार्ट में चिया माइनिंग की प्लॉटिंग वगैरह कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगा। ये पूरे बिल्ड का जो कॉस्ट पड़ रहा है वो पड़ रहा है अराउंड 4.5 लाख रुपीस। चिया माइनिंग रेगुलर माइनिंग से अलग है। क्योंकि रेगुलर माइनिंग में हमको क्या सिर्फ ग्राफिक कार्ड से अच्छे से अच्छा चाहिए होता है। उसमें प्रोसेसर, मदरबोर्ड या रैम, SSD ये सब कोई ज़्यादा मायने नहीं रखती है। लीस्ट कॉन्फ़िगरेशन की भी हो तो भी चल जाती है। लेकिन चिया माइनिंग डिफरेंट है। चिया माइनिंग में हमको ग्राफिक कार्ड ही एक ऐसी चीज़ है जो लोएस्ट एंड का चाहिए, बाकी सब हमको ऑलमोस्ट सारी अच्छे कॉन्फ़िगरेशन का चाहिए। जितना हाई एंड होगा उतनी जल्दी आपकी प्लॉटिंग होगी। तो इस वजह से इस बिल्ड में जो भी पार्ट है वो ऑलमोस्ट सारे ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट्स है। एक ग्राफिक कार्ड ही है जो हम इसमें कोई भी सिंपल भी यूज़ कर सकते हैं। 2 GB का सिंपल कार्ड फॉर डिस्प्ले ओनली ही हमको चाहिए। पर इस बिल्ड में मैं 3060 भी यूज़ कर रहा हूँ। साथ ही साथ मैं रेगुलर माइनिंग भी करूँगा चिया माइनिंग के साथ भी। तो शुरू करते सबसे महंगे पार्ट की इस बिल्ड से, जो कि है ये प्रोसेसर। चिया माइनिंग में प्रोसेसर के थ्रेड्स और कोर्स बहुत मायने रखते हैं। जितने ज़्यादा कोर्स होंगे, जितने ज़्यादा थ्रेड्स होंगे, उतने मल्टीपल प्लॉट्स आप एक साथ में करते जाओगे। एक प्लॉट को करने में मीन्स 100 GB के प्लॉट को कंप्लीट करने में एवरेज टाइम लगता है 6 आवर्स। तो आपके जितने थ्रेड्स ज़्यादा होंगे उतने पैरेलल प्लॉट्स आप ज़्यादा कर सकते हो। जैसे जो मैंने प्रोसेसर यूज़ किया है इस बिल्ड में वो है Ryzen 9 5950X। इसमें 16 कोर्स और 32 थ्रेड्स हैं, यानी 32 थ्रेड्स यानी मैं पैरेलल 16 प्लॉट्स कर सकता हूँ। मतलब 6 घंटे के अंदर मेरे 16 प्लॉट्स कंप्लीट हो जाएंगे। इस प्रोसेसर का जो प्राइस है वो है 72,000 रुपीज़। इस बिल्ड में जो सबसे महंगी चीज़ है वो यही है। अभी गिवन दैट हमको इतनी रैम भी चाहिए, तो रैम इसमें जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो Corsair Vengeance RGB Pro यूज़ कर रहा हूँ। टोटल 64 GB मैं यूज़ कर रहा हूँ। 8x4 8 GB की 4 स्टिक्स यूज़ कर रहा हूँ। ये रैम 3600 हर्ट्ज पे है। जो रैम है वो करंटली एक रैम 7 to 8000 के बीच में, एक 8 GB की रैम पड़ी, तो 7x4। तो रैम का कॉस्ट जो टोटल पड़ा वो है 30,000 के अराउंड। हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की ओर, जो कि ग्राफिक कार्ड में यूज़ कर रहा हूँ इस बिल्ड में। वैसे तो ग्राफिक कार्ड का कोई मतलब नहीं है, पर साथ ही साथ माइनिंग भी कर सकेंगे। ये ग्राफिक कार्ड जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो जोटेक का 3060 कार्ड वाइट एडिशन है, एम्प होलो वाइट एडिशन। ये कार्ड मुझे जो पड़ा है वो 65,000 का पड़ा है। देख लो आज प्राइस क्या है। यही कार्ड के साथ मैंने कभी बिल्ड किया था 45,000 रुपीज़ में। आज वही कार्ड का प्राइस 65,000 है, पर जैसा मार्केट है अभी। जो मदरबोर्ड हम लोग इस बिल्ड में यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर रहे हैं गीगाबाइट का X570 आरोज मास्टर। ये मदरबोर्ड वन ऑफ द टॉपेस्ट मदरबोर्ड में से आता है। हाँ, इसके भी ऊपर थोड़े 1-2 मदरबोर्ड हैं जो इससे भी एक्सपेंसिव और इससे भी अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, पर हमारा जितना प्रोसेसर है उसके लिए काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। ये मदरबोर्ड जो मुझे कॉस्ट पड़ा है वो है 35,000 रुपीज़ का मदरबोर्ड पड़ा है ये मुझे। एंड इसमें मैं जो कूलर यूज़ कर रहा हूँ वो लियन ली का कूलर यूज़ कर रहा हूँ 360 mm का। ये लियन ली का लिक्विड कूलर मुझे पड़ा 18,000 रुपीज़ का। इसमें हम कूलर को एक नॉर्मल कूलर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जैसे मैंने बताया मेरे को ये पीसी हमेशा से ये मेरा एक ड्रीम पीसी रहा है। ये कैबिनेट यूज़ करना, ये फैंस यूज़ करना और ये RGB की स्ट्रिप यूज़ करना, ये हमेशा से मेरा एक सपना रहा है कि मैं ये कभी ना कभी ये वाला पीसी बिल्ड करूँगा। ये मैं भी एक ऐसा पीसी ओन करूँगा। तो जैसे कि मैंने बताया, भगवान राम ने ये अपॉर्चुनिटी हमको दे दी है, तो ये पीसी में बिल्ड कर रहा हूँ। वैसे इतने हाई एंड कूलर की और ये फैंस की कोई इतनी ख़ास ज़रूरत नहीं है, पर मैं इस बिल्ड में यूज़ कर रहा हूँ
जो फैंस यूज़ कर रहा हूँ वो भी लियन ली के फैंस है। ये फैंस है यूनिफैंस SL120। ये फैंस मुझे पड़े 7500 रुपीज़ के। एंड मैं लियन ली की 24 स्ट्रीमर प्लस पिन्स यूज़ कर रहा हूँ। ये सिर्फ RGB के लिए है। ये लियन ली की स्ट्रीमर प्लस पिन्स पड़ी मुझे 5300 रुपीज़ की। ये आप बिल्ड में देखोगे कि इसका क्या लुक आता है। एंड जो सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर है वो है इसका कैबिनेट। जो कैबिनेट में यूज़ कर रहा हूँ वो भी लियन ली की तरफ से डायनामिक O11 XL वाइट एडिशन। ये कैबिनेट जो मुझे पड़ा है वो है 18,000 रुपीज़ का। जो पावर सप्लाई हम लोग इसमें यूज़ कर रहे हैं वो कॉर्सर का 850 वॉट का पावर सप्लाई है। ये अराउंड मुझे 13,000 रुपीज़ का पड़ा। एंड अभी आ जाते हैं चिया माइनिंग के कोर पार्ट पे, कि सबसे मेन जो पार्ट है चिया माइनिंग का, हार्ड डिस्क एंड SSDs। मैं इसमें टोटल 3 SSD यूज़ कर रहा हूँ, पर करंटली मेरे पास सिर्फ एक ही SSD आई है। मैं वो दिखा देता हूँ। एक तो हाथ नहीं पहुँचेगा, इसमें मैं अभी तो एक ही लगा रहा हूँ, लेकिन बाकी मेरे पास और 2 आ रही है। 2 TB की सैमसंग की 980 Pro NVMe M.2 यूज़ कर रहा हूँ। SSD चिया प्लॉटिंग में सबसे ज़्यादा मायने रखती है। क्यों? क्योंकि जितनी फास्ट आपकी SSD होगी उतना ही फास्ट आपके प्लॉट्स होंगे। तो फॉर प्लॉटिंग में यूज़ करने वाला हूँ टोटल 6 TB ऑफ NVMe। एंड जो हार्ड डिस्क में इसमें यूज़ कर रहा हूँ वो यूज़ कर रहा हूँ 12 TB की 3 WD की हार्ड डिस्क। करंटली मैं सिर्फ 36 TB ही इसमें इंस्टॉल कर रहा हूँ, पर मेरी HDD भी और आ रही है तो मैं वो भी इसमें ही ऐड करूँगा। करंटली मेरा गोल है अराउंड कि मेरे को कम से कम 100 TB या 150 TB तो लगानी है। तो करंटली हम लोग इससे बिल्ड कर रहे हैं, लेकिन वो जैसे ही TBs आ जाएगी वैसे ही इतनी 32 TB को भी भरने में 7 से 18 दिन लगेंगे, मतलब उसको प्लॉट करने में। और करंटली प्लॉट कर नहीं सकते, कर सकते हैं, लेकिन क्या चिया कॉइन के जो पूल्स हैं वो अभी तक आए नहीं हैं। करंटली सोलो माइन ही करना पड़ रहा है। सोलो माइन में क्या होता है, ब्लॉक कभी भी हिट हो। नॉर्मल पूल्स में क्या होता है, हमको धीरे धीरे जनरेशन होता रहता है, लेकिन सोलो माइनिंग में क्या होता है, आपके लक बेसिस पे कभी भी आपको ब्लॉक हिट हो सकता है। ब्लॉक हिट होता है तो क्या है, डायरेक्ट 2 चिया कॉइन्स आ जाते हैं। करंटली जो वैल्यू है 2 चिया कॉइन्स की वो है 2 लाख के अराउंड। मतलब जैसे ही आपको एक ब्लॉक हिट होगा तो डायरेक्ट आपको 2 लाख मिलेंगे। पर मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं जिन्हों के पास 100 TB भी प्लॉट की हुई है, पर तो भी उनको अभी तक रिवॉर्ड नहीं मिला है। कुछ टाइम हो गया, मतलब उनके प्लॉट होके भी 10-15 दिन हो गए तो भी उनको कोई रिवॉर्ड नहीं मिला है। इसी के जगह पूल होगा तो पूल में क्या है, धीरे धीरे जनरेशन होता रहता है। लेकिन करंटली चिया कॉइन का कोई पूल आया नहीं है, तो मैं प्लॉट इसी के लिए नहीं कर रहा हूं, क्योंकि अभी से ही अगर सोलो माइन के लिए प्लॉट करेंगे तो चिया के पूल के लिए हमको फिर से प्लॉट करना पड़ेगा। यानी अभी हम जो 6 घंटे एक प्लॉट के पीछे वेस्ट करेंगे वो हमको फिर से करना पड़ेगा। प्लस SSD की यानी M.2 की जो SSD रहती है उसकी जो लाइफ होती है वो भी हम लोग एक तरीके से रिड्यूस करते जाएंगे। बाय द वे आपको अगर नहीं पता तो M.2 की सर्टन लिमिट रहती है। जैसे इस M.2 की जो लाइफ है वो है 1200 TB, यानी टोटल मैं इसमें 1200 TB ही राइड कर सकता हूँ। और एक बार का जो 100 GB का प्लॉट है चिया का, वो 1 TB सिर्फ राइट पे ले लेता है। मतलब वो बाद में डिलीट हो जाता है। भले हमको चाहिए 100 GB ही, फाइनल पे 100 GB की ही चाहिए, लेकिन वो इस SSD पे 1 TB का राइड करता है पर प्लॉट पे। तो इस तरीके से लाइफ भी कम होती है। इसके लिए ही मैं सोच रहा हूँ कि मैं अभी सिर्फ बिल्ड करके रखना हूँ। जैसे ही पूलेबल प्लॉट्स आएंगे, यानी हमको फिर से पूल के लिए और सोलो माइनिंग के लिए दोनों के लिए अलग अलग प्लॉट्स नहीं करने पड़ेंगे, तो उसी दिन मैं अपने सारे प्लॉट्स को लगाना चालू करूँगा। तो कोई पार्ट भूल गया क्या मैं? नहीं ना? तो चलो आज के वीडियो के लिए इतना ही। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में यहीं से कंटिन्यू करेंगे और इस रिग को करेंगे बिल्ड। तब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।